हेलो बच्चों। रुको जरा, सब्र करो। तो ये है मेरा नीट रिवीजन सीरीज का डे नंबर 2 और आज के टिप नंबर 2 के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हमें करनी चाहिए। तो जनरली हर बच्चे को ये लगता है कि ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगर हम करेंगे तो मेरी प्रैक्टिस अच्छी होगी, पर मैं आपसे यही चीज़ कहूँगा कि अगर आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो क्वालिटी क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करें विद कंप्लीट सॉल्यूशन। आंसर तक पहुंचना सीखो। कभी भी किसी क्वेश्चन को अधूरा मत छोड़ो। अगर आप अधूरा छोड़ दोगे तो व्हेनेवर इट कम इन एग्जामिनेशन तो आपको ऐसा लगेगा कि यार इसका आंसर मैंने कैसे निकाला था, क्या कमी रह गई, और फिर वो बाद में आपको बहुत बुरा फील कराएगा। तो अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो कम पर सबके आंसर तक पहुंचे।